गाइस, क्या आपने कभी सोचा है कि इत्तू सा मच्छर हमारे कान के पास आते ही इतना तेज आवाज कैसे कर पाते हैं? तो गाइस, अगर मच्छरों का झुंड किसी के पीछे पड़ जाए तो उसके कान के पर्दे तो पक्का ही फाड़ देंगे। तो गाइस, मच्छर ऐसा कैसे कर पाते हैं तो मैं आपको बता रहा हूँ। तो गाइस, दरअसल जो आवाज आती है वो मच्छरों द्वारा नहीं बल्कि उनके पंखों द्वारा आती है। मतलब ये कि जब मच्छर उड़ते हैं तो उनके जो पंख होते हैं 1 सेकंड में 500 बार फड़फड़ाते हैं। यही कारण होता है कि जो हमारे कान के पास आते हैं तो इतना तेज हमें आवाज सुनाई देता है। तो गाइस, ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।